Good afternoon, and a very, very warm welcome to yet another interesting webinar which CMDC has initiated. And this time, the target audience is our new generation, our students, our employees' children. आता सध्या 10वी आणि 12वीचे रिझल्ट्स लागले आहेत अँड देर इज अ लॉट ऑफ एन्झायटी अमंग्स द चिल्ड्रन अँड आय बिलीव्ह मोर देन द चिल्ड्रन इट इज अमंग्स द पेरेंट्स की वॉट इज द एरिया वॉट इज द स्पेशलायझेशन ऑर वॉट इज द ऑप्शन दॅट माय चाइल्ड नीड्स टू डू इट ऑल द मोर इट इज व्हेरी मच नीडेड राईट नाव बिकॉज विथ द करंट पॅन्डेमिक सिनॅरिओ विच विल प्रॉबली बी देअर इन लाईन फॉर द नेक्स्ट 1 to 2 years. It's a little difficult for parents to come to a conclusion as to what is the right career option so that in future the child doesn't suffer due to this pandemic. So that is one option. When a child is born, usually the parents think as to which is the board which the child needs to get admitted to. The thing happens like whether it's an SSC board or a CBSE or ICSE or IG. And the next twist or the confusion which the parents actually face through is the career option which the child needs to take. Because the 10th and specifically the 12th standard directions or the decisions will decide the future or the career of a child. So having an overview of the career options which are available itself is what we parents are wanting to know through this seminar. And to facilitate us, we have a very extremely extraordinary facilitator, Mr. Vivek Velankar, sir. Before I invite him to conduct this webinar, I will quickly go through his profile. Mr. Velankar is basically a BE and he's done his MBA. He is 15 years of Hello. Hello. Ma'am. You have muted yourself. Hello, hello. Hello. You are lucky to actually you were muted for the entire speech, so please can you say again? Oh, I missed this thing. So I would start the session again. A very warm welcome to all the participants, our new generation, our students, and all the parents who are a part of this webinar. CMDC is always looking forward for having such kind of interesting seminar. And today is our target audience is our new generation, our students. Basically आत्ताच रिझल्ट लागला आहे 10वी आणि 12वीचा अँड वी आर हिअर टू प्रोव्हाइड देम विथ द गायडन्स अबाउट विच करिअर ऑप्शन्स वी नीड टू हॅव. सो टुडे वी हॅव अ व्हेरी एमिनंट फॅकल्टी विवेक वेलणकर सर. बिफोर आय इन्व्हाइट हिम टू कंडक्ट दिस सेशन आय वुड क्विकली ब्रीफ प्रोफाइल. ही इज बेसिकली अ बी एम बी ए 15 years of industry experience in India and USA. He's a career counselor since last 20 years. He's conducted more than 1,000 career guidance sessions throughout Maharashtra.
He's written more than 1,200 articles on careers in various newspapers and magazines. He's written 2 books on career guidance. त्यातील 10वी 12वी नंतरची शाखा या पुस्तकाच्या आवृत्त्या प्रसिद्ध आहेत. He's counseled thousands of students. He's a founder president of NGO Sajak Nagarik Manch, working actively in the field of Right to Information Act. Sir, so this is about our faculty, Velankar sir. Sir, actually, when a child is born, usually the parents have a confusion or a twist as to which is the board one needs to finalize. Maybe it's an SSC board, a CBSC board, an ICSE or an IG. Once that is finalized, the next confusion happens only at the age when the child reaches in the 10th and 12th. 12th being a crucial year. We look forward for some kind of facilitation which we as parents will try to know as to which are the different career options which are available. And what if a child is not comfortable with science and if he or she wants to move to after the commerce field, how does one go and achieve that? And along with that, the basic mindset is if it's science, the child either goes to medical or maybe into engineering. But along with that, we would like to get your inputs as to which are the different career options which are available. So we look forward for this important information, sir. And welcome to RCF, and thank you for accepting our request of conducting this webinar for our students who have recently come out with their results for the 10th and 12th, and there is some kind of confusion. Some kind of anxiety for parents and children as to which is the career options that they need to take. Yeah. So, thank you, madam. Thanks a lot. A small request: can you please mute everybody's mic? Yeah, sure. Because it's a bit disturbing. Yeah. All 10th and 12th pass students and their parents, पहले आपको हार्दिक अभिनंदन और बधाई. क्योंकि ये तो एक जैसे थोड़ा युद्ध होता है वैसे ही था. 10th और 12th का ईयर युद्ध था, घर में था, बाहर था, सब जगह था. यू ऑलरेडी वन दैट वॉर, सो कांग्रेचुलेशंस फॉर दैट. एंड बेसिकली नाउ व्हाट यू आर लुकिंग फॉर इज व्हाट नेक्स्ट. पहले थोड़ा 10वीं से शुरू करते हैं क्योंकि 10वीं वाले लड़कों को पहले जानना जरूरी है कि ब्रांच क्या चूज करें. आई नो कि अभी प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है बट एंड नहीं हुआ है. सो आपको अभी भी टाइम है टू चूज एंड टू करेक्ट इफ दे आर चोजन रॉन्गली. सो पहले 10th वाले स्टूडेंट्स ब्रांच कैसे चूज करें इसके बारे में बात करते हैं. मैं बहुत साल से करियर काउंसलिंग में हूं. व्हाट आई हैव सीन कि हाउ डू स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स चूज अ ब्रांच आफ्टर 10th. 100% it is based on marks they obtain in their 10th exam. अगर 80-85 के ऊपर है तो साइंस लेते हैं, उसके थोड़ा नीचे है तो कॉमर्स लेते हैं, उससे और नीचे है तो आर्ट्स लेते हैं. उसमें सोचने की क्या बात है. बट इट्स एब्सोल्युटली रॉन्ग वे ऑफ सिलेक्शन बिकॉज मार्क्स डजंट नेसेसरीली रिफ्लेक्ट योर लाइकिंग्स एंड योर कैपेबिलिटी. हमारे यहाँ कैसा है, जैसे एसएससी बोर्ड है तो वहां पे तो 20 मार्क्स तो स्कूल वाले देते थे. तो स्कूल वाले बोले अरे अच्छा है बाहर जा रहा है, अच्छा है सब मार्क दे दो, उसको निकाल दो बाहर. सो स्कूल वालों ने मार्क दे दिए. फिर हमारा बोर्ड ऐसा है कि वो बेस्ट ऑफ 5 लगाता है, यदि जो सब्जेक्ट में सबसे कम मार्क है वही निकाल देता है परसेंटेज से. सो परसेंटेज जा रहा है ऊपर. एक एग्जाम्पल बोलता हूँ, लास्ट ईयर एक लड़के को मैं मिला था. मैंने उसको पूछा कि बेटा कितने मार्क्स मिले आपको, बोला 89%. मैं बोला बहुत अच्छे मार्क्स मिले बेटा, क्या करने वाले हो, बोला साइंस. मैं बोला बहुत अच्छा है, ये बेस्ट ऑफ 5 से आपका कौन सा सब्जेक्ट बाहर निकला, बोला साइंस. मैं बोला फिर आपको इतना मार्क कैसे मिला, बोला नहीं मेरे को संस्कृत में 89 मार्क्स. सो इट इज डेंजरस जस्ट बिकॉज यू गॉट 89% and your worst subject was science, still you are choosing science as a career, it's not a good idea. So that is one way students and parents choose the career or branch after 10th. And what is the second way? Wo peer pressure hota hai. Abhi bachchon ke, ladkon ke, ladkiyon ke groups hote hain. Wo group ke andar decide karte hain. Chalo yahan jaate hain.
सब चले उधर, ऐसे नहीं हो सकता ना, सबका तो लाइकिंग एक नहीं हो सकता। एक उसका भी एग्जांपल बोलता हूं, ऐसे ही 2 साल पहले मेरे को एक 11th कॉमर्स पास स्टूडेंट मिला। वो मेरे को बोला कि थोड़ा बोलू आपको कि कॉमर्स मेरे को नहीं अच्छा लग रहा है। मैं बोला क्यों बेटा, क्या प्रॉब्लम है? बोला बहुत लिखना पड़ता है, मैं इतना लिख नहीं सकता। मैं बोला तुमने कॉमर्स चूज कैसे किया? नहीं बोला कैसे, हम 5-6 लड़के इकट्ठा थे, सब बोले कि चलो कॉमर्स जाते हैं, मैं भी गया कॉमर्स। अभी मेरे को समझ में आ रहा है कि ये मेरे को जमने वाली बात नहीं है। मैं बोला बेटा तेरे को अच्छा क्या लगता था? बोला ऐसा है कि मेरा 10वीं तक टेक्निकल सब्जेक्ट था और मेरे को टेक्निकल बहुत अच्छा लगता था। मैं बोला छोड़ दे वो 11 गया कम बैक, और 10th के बाद का टेक्निकल सब्जेक्ट लाइक डिप्लोमा इंजीनियरिंग ऐसा कुछ लेके आगे चला जा। क्यों हुआ ये? बिकॉज पीयर लोग क्या बोले, पेरेंट्स क्या बोले, आजू बाजू वाले क्या बोले, इसके ऊपर हम डिसीजन ले। ये दोनों तरीके गलत है। आइदर लोग क्या बोलते हैं उसके ऊपर डिसीजन लेना, या मार्क्स कितने मिले उसके ऊपर डिसीजन लेना। फिर सही क्या है? सही के लिए एक छोटा एक्सरसाइज मैं आपको बोलने वाला हूं, वो खाली स्टूडेंट्स कर सकते हैं, पेरेंट्स नहीं कर सकते। स्टूडेंट्स ने एक्सरसाइज करना है, जिन्होंने अभी 10th पास किया है। आपने 10th तक बहुत सब्जेक्ट सीखे हैं, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इंग्लिश है, हिंदी है, मे बी मराठी है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, अलजेब्रा है, ज्योमेट्री है, बहुत सब्जेक्ट सीखे आप। जितने भी सब्जेक्ट्स आपने 10वीं तक सीखे थे सब एक पेपर के ऊपर लिख दो, ऑल सब्जेक्ट्स, और 3 कॉलम बनाओ। पहले कॉलम में मोस्ट लाइक्ड एंड मोस्ट अंडरस्टूड सब्जेक्ट्स, दूसरे कॉलम में मीडियम लाइक्ड एंड मीडियम अंडरस्टूड सब्जेक्ट्स, और तीसरे कॉलम में लीस्ट लाइक्ड एंड लीस्ट अंडरस्टूड सब्जेक्ट्स। और ये तीसरे कॉलम में जो सब्जेक्ट्स है ना, पहले उठा के फेंक दो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। आज तक 10वीं तक कोई चॉइस नहीं था, सब जब सब्जेक्ट कंधे पे लेके जाना पड़ता था, अभी चॉइस मिला है, छोड़ दो, फेंक दो। कौन सा भी रहे सब्जेक्ट, उसमें साइंस रहे, उसमें मैथ्स रहे, कौन सा भी सब्जेक्ट रहे, फेंक दो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। और जो बेस्ट लाइक सब्जेक्ट्स है ना, बेस्ट अंडरस्टूड सब्जेक्ट्स है ना, वो सब्जेक्ट कौन सी ब्रांच में बैठते हैं उसके मुताबिक डिसीजन। Why I'm saying this? क्योंकि अगर मेरे को बहुत सारे पेरेंट्स क्वेश्चन पूछते हैं, सर अभी स्कोप किस फील्ड में, अभी क्या बताऊं स्कोप किस फील्ड में, स्कोप सभी फील्ड में, किनको? टॉप 20% वालों, और बॉटम 20% वाले जो है ना, कौन से भी फील्ड में रहे कोई स्कोप नहीं है। सो फील्ड में स्कोप नहीं होता है, फील्ड में आप कहां पे हो उसके ऊपर स्कोप डिसाइड होता है। सो माय रिक्वेस्ट टू यू इज, इफ यू गो विथ द बेस्ट लाइक्ड एंड अंडरस्टूड सब्जेक्ट्स, देन देयर इज अ गुड चांस दैट यू विल बी इन द फर्स्ट 20% एंड आपका करियर अच्छा होगा। ये एक्सरसाइज स्टूडेंट्स ने करना है, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली एकदम अपने आप से ईमान रख के करना है। एक बात बताता हूं, इतने स्टूडेंट्स देखे आज तक, 10वीं तक आया हुआ एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं मिला जो ये एक्सरसाइज कर नहीं सकता। अपने बोल नहीं सकते, बता नहीं सकते, बट यू नो, मन ही मन में पता है, वो बस कागज पे लेके आओ, पेरेंट्स के साथ खुला चर्चा करो, उनको बोलो कि नहीं मेरे को मार्क्स इतने मिले हैं तो भी मेरे लाइकिंग वाले सब्जेक्ट्स ये है, और ये लाइकिंग वाले सब्जेक्ट्स ये ब्रांच में बैठते हैं, सो मेरे को ये ब्रांच में जाना है। इफ यू डू दैट, लेट मी टेल यू, दिस इज गोइंग टू हेल्प यू अ लॉट। एक एग्जांपल बोलता हूँ, लास्ट ईयर एक लड़का मिला था मेरे को, ही एंड हिज पेरेंट्स, लड़का जस्ट 11th पास हुआ था, 11th साइंस। पेरेंट्स बोले मेरे को, देखो ये हमारा लड़का है, ये 90% मिले थे 10th में, अच्छा कॉलेज में एडमिशन लिया, अच्छा क्लास लगाया, 11th में 45%। पूछा इधर आओ रे बेटे, क्या प्रॉब्लम है? सो बोलते बोलते वो बोल गया, आपको सच्ची बोलता हूँ, वो 10th तक का फिजिक्स भी मेरे को अच्छा नहीं समझा था,
So I'd never liked physics even up to 10th also, never understood also. But 90% मिले सब बोले साइंस जाओ, मैं साइंस में आया. अभी मेरे को समझ रहा है कि मेरा बेस एकदम कच्चा है. सो 11th और 12th का फिजिक्स मेरे को नहीं जम रहा है. ये क्यों हुआ? आत्म परीक्षण नहीं किया था. सो माई रिक्वेस्ट टू चिल्ड्रेन एंड आई एम रिक्वेस्टिंग पेरेंट्स ऑल्सो टू सपोर्ट इन दिस एक्टिविटी टू देम कि आत्म परीक्षण करो. और जो भी आपका मन आपको बोलता है कि नहीं मेरे को ये अच्छा लगता है, आई कैन डाइजेस्ट इट, आई कैन वेरी वेल डू इन दिस सब्जेक्ट्स, वही सब्जेक्ट्स में आगे जाने की सोचो. अभी 10th के बाद है क्या? लोग बोलते हैं आर्ट साइंस का बस बस बात करते हैं, ऐसे नहीं है. बहुत सारे ऑप्शंस हैं अदर देन आर्ट साइंस कॉमर्स. से फॉर एग्जांपल बेसिक ऑप्शन आईटीआई बोलते हैं उसको. एडमिशन प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है आईटीआई. ऑनलाइन एडमिशन है. आईटीआई क्या है? कंप्लीट टेक्निकल. अगर 10th तक का कोई भी सब्जेक्ट नहीं अच्छा लगता है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर भी आईटीआई में जा सकते हैं. 2-3 साल के उनके कोर्सेस है, उसके बाद चाहिए तो थोड़ा आगे सीख सकते हो, डिप्लोमा इंजीनियरिंग में जा सकते हो. नहीं चाहिए तो यू कैन स्टार्ट वर्किंग आइदर ऑन योर ओन और मे बी गेटिंग अ जॉब. जॉब बोले तो खाली प्राइवेट सेक्टर में मिलता है, ऐसा नहीं है. इवन गवर्नमेंट सेमी गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब है आईटीआई की, जैसे बीएसटी है, रेलवे है, एमएससी भी है, इवन एम्युनिशन फैक्ट्रीज है, सब जगह पे आईटीआई वाले लोग लेते हैं. सो आईटीआई इज द बेसिक ऑप्शन. दूसरा जो ऑप्शन है वो लड़कियों के लिए बहुत अच्छा है, उसको बोलते हैं होम साइंस. लड़कियां नहीं चाहती, उनको लगता है होम साइंस बोले तो खाली कुकिंग सिखाते हैं. बोले नहीं नहीं, वो माँ घर में वही सताएगी, फिर से नहीं चाहिए. ऐसे नहीं है, ओवरऑल डेवलपमेंट होता है. आपको लाइफ स्किल्स दिए जाते हैं जिसमें इंटीरियर डिजाइनिंग से लेके फूड प्रिपरेशन तक, और चाइल्ड साइकोलॉजी, चाइल्ड डेवलपमेंट से लेके आपको बेकरी कुकरी तक बहुत सारे चीजें सिखाई जाती है. एंड 5 साल का कोर्स है आफ्टर 10th, उसके बाद यू आर ऑन योर ओन. अच्छा जॉब भी मिल सकता है या आप अपना आप कुछ स्टार्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. लड़कियों के लिए बहुत अच्छा कोर्स है. फॉर्चुनेटली मुंबई में बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी है, एसएनडीटी यूनिवर्सिटी, जिनके पास ये कोर्स है. तीसरा जो चॉइस है, जिनके हाथ में कला है, ड्रॉइंग है, उनके लिए 10th के बाद सीधा डिप्लोमा इन फाइन आर्ट्स जाने की चांसेस. कोई आर्ट्स कॉमर्स साइंस जाने की जरूरत नहीं, सीधा डिप्लोमा फाइन आर्ट्स में जाओ. आपका ड्रॉइंग स्किल्स, आपका जो स्किल्स है उसको इंप्रूव करो एंड गो इनटू द मार्केट. सो दैट इज आल्सो पॉसिबल. डिप्लोमा फाइन आर्ट्स के बाद एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री में, मल्टीमीडिया एनिमेशन VFX में आपको चांस मिल सकता है. सो दिस इज अनदर ऑप्शन विच इज अवेलेबल. There is one more option which is known but bit confusing. उसको बोलते engineering diploma. Engineering diploma के फायदे क्या है और loss, what are losses वो भी बोलना हुआ. क्योंकि ये decision लेना बहुत मुश्किल हो जाता है 10th के बाद कि भैया 10th के बाद 11th 12th करें या diploma engineering करें. एक चीज आपको बोलता, अगर आपको डिप्लोमा इंजीनियरिंग के बाद डिग्री इंजीनियरिंग नहीं करना है तो जरूर डिप्लोमा इंजीनियरिंग में चले जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है. क्योंकि डिप्लोमा इंजीनियरिंग से फायदा एक है कि आपका ये 11th 12th अननेसेसरी, उसके वो क्लासेस, वो बहुत सारा पोर्शन, CET JEE सब चला जाए. दूसरा, आप एकदम टेक्निकल एरिया में चलो जाओगे, दैट कैन बी एडवांटेज. तीसरा, डिप्लोमा के बाद अच्छे जॉब्स मिल सकते हैं. आज बहुत सारे इंडस्ट्रीज को डिप्लोमा इंजीनियर्स नहीं मिल रहे, डिग्री मिल रहे हैं. सो डिप्लोमा इंजीनियरिंग में जॉब्स मिल सकते हैं. जैसे एक छोटा एग्जांपल बोलता हूँ, रेलवे. आपके यहाँ तो रेलवे के लोकल्स चलते हैं, रेलवे चलती है. सो उसका जो मोटरमैन है लोकल का एंड गार्ड, एज वेल एज ट्रेन का ट्रेन ड्राइवर एंड गार्ड, बोथ आर डिप्लोमा इंजीनियर्स, दे आर नॉट डिग्री इंजीनियर्स. डिप्लोमा ऑटोमोबाइल, डिप्लोमा मैकेनिकल, एंड दे
get a salary of around 1 lakh rupees a month. So good option ho sakta hai. But jinko degree karni hai diploma ke baad, unke liye rasta thoda kathin hai. Kyun chunte hai ladke ladkiyan diploma ka option? कि ये 11, 12 का रैट रेस नहीं चाहिए, वो सीईटी नहीं चाहिए, जेईई नहीं चाहिए, फिर इंजीनियरिंग डिग्री का फर्स्ट ईयर जरा डिफिकल्ट होता है, उसमें चांसेस ऑफ फेलिंग आर मोर, सो वो भी नहीं चाहिए. हम डिप्लोमा करते हैं 3 साल का, उसके बाद सीधा सेकंड ईयर डिग्री इंजीनियरिंग चले जाते हैं और 3 साल में डिग्री इंजीनियरिंग कंप्लीट कर देते हैं. सो 10th के बाद 3 साल का डिप्लोमा, 3 साल का डिग्री, 6 साल में इंजीनियरिंग हो जाएगा. दूसरा रास्ता 11-12 साइंस का, 11-12 साइंस के 2 साल प्लस 4 साल जो है वो इंजीनियरिंग के, सो 6 साल ही लगते हैं. बट एज फार एज एडमिशन टू डिग्री कोर्स इज कंसर्न, बहुत कंस्ट्रेंट है डिप्लोमा के बाद. एक पहला कंस्ट्रेंट, नंबर ऑफ सीट्स आर वेरी लेस. अगर आपको विजेटीआई में जाना है तो 12वीं के बाद समझो 100 सीट्स है विजेटीआई में मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए, तो डिप्लोमा के बाद डायरेक्ट सेकेंड ईयर इंजीनियरिंग में विजेटीआई में जाना चाहते हो तो वहां पे 10 सीट्स, 10%. तो इसका मतलब अच्छा इंजीनियरिंग कॉलेज आपको डिग्री के लिए चाहिए डिप्लोमा के बाद, तो डिग्री में आप डिप्लोमा के लास्ट ईयर में आपको 92-95% हासिल करने होंगे, 10th में नहीं, डिप्लोमा के लास्ट ईयर में. देन ओनली यू कैन गेट एडमिशन इन टू गुड कॉलेजेस लाइक विजेटीआई, सीओईपी वगैरह वगैरह. इसका मतलब कॉम्पिटिशन बहुत है, नंबर ऑफ सीट्स कम है. थर्ड, आज भी 12th वाले लड़के होंगे इधर, मेरे को पता है 12th के बाद कौन सी इंजीनियरिंग ब्रांच चुने, ये 12th वालों को भी समझता नहीं. मैकेनिकल ले हो, इलेक्ट्रिकल ले हो, या सिविल ले हो, या कंप्यूटर ले हो, या आईटी ले हो, कौन सी ब्रांच चूज करूं 12th के बाद, ये 12th के बाद भी समझता नहीं है. यहाँ पे डिप्लोमा इंजीनियरिंग में 10th के बाद ब्रांच चूज करनी है. लड़कों को तो कुछ समझने के सवाल ही नहीं है, उनको ना मैकेनिकल पता है ना इलेक्ट्रिकल पता है. सो कोई तो दूसरा बोलता है बेटा जा मैकेनिकल अच्छा होता है, ले लिया मैकेनिकल इंजीनियरिंग, अभी आगे जाके कैसे चेंज करोगे. सो Another disadvantage. And the fourth one is government rules कभी बदलेंगे पता नहीं है. जैसे last year का example आपको बोलता हूँ. Last year तक diploma to degree के admission के लिए 20% seats थे. Last year overnight ये लोगों ने AICTE ने rule change कर दिया. It has brought down from 20% to 10%. जो डिप्लोमा कर रहे थे स्टूडेंट्स थे, जो 20% सोच के अंदर चले गए थे, वो बाहर आने के पता चला 10% हो गया. सो कुछ भी हो सकता है. सो बेसिकली दोज ऑफ यू हु वांट टू गो फॉर डिग्री इंजीनियरिंग आफ्टर कंप्लीशन ऑफ डिप्लोमा, माय सजेशन वुड बी इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर डिप्लोमा, इट्स बेटर टू गो फॉर 11th एंड 12th एंड देन डिग्री इंजीनियरिंग. आपके चांसेस बहुत ज्यादा होंगे एज कंपेयर टू डिप्लोमा. And then coming to main branches, arts, commerce, science. फिर भी 10वीं के बाद normally जो decision लिया जाता है, parents ज्यादा करके बोलते हैं नहीं नहीं तू ऐसा कर, तू science ले ले. हाँ, science में बहुत options होते हैं. 12th के बाद अगर लगा तो आपको commerce या arts में shift करवा देंगे, but science ले ले. This is not the correct way. मैंने आपको जो पहले बोला था वही करना चाहिए, exercise करो. अगर आपको नहीं साइंस अच्छा लग रहा है, नहीं मैथ्स अच्छा लग रहा है, तो साइंस ब्रांच में जाने के बाद जो बहुत सारे ऑप्शंस है ना, उसमें से एक भी नहीं मिलेगा, क्या फायदा हुआ. अगर 12th के बाद आर्ट्स और कॉमर्स में शिफ्ट होना है तो आज क्यों नहीं. सो माय सजेशन वुड बी टेक डिसीजन बेस्ड ऑन योर लाइकिंग्स एंड योर एप्टीट्यूड. ये दोनों देख के एडमिशन ले. नाउ आर्ट साइंस कॉमर्स कौन सा भी करियर आप चुनेंगे ना, 12th के बाद ब्रांच चुनेंगे ना, तो somebody's माइक इज ऑन. मैडम प्लीज जरा माइक म्यूट कर दो ना सबके, वो डिस्टर्ब हो रहा है. ऑल द स्टूडेंट्स म्यूटिंग योर माइक, प्लीज डोंट अनम्यूट इट बिकॉज इट विल क्रिएट डिस्टर्बेंसेस. या ओके, सो
आर्ट साइंस कॉमर्स कौन सी भी ब्रांच में आप जाएंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, कॉमन अवेलेबल. कौन सी भी ब्रांच ले लो, लेट्स गो थ्रू दैट फर्स्ट. से फॉर एग्जांपल लॉ. लॉ इज अ करियर विच इज अवेलेबल आफ्टर 12th टू ऑल स्टूडेंट्स आर्ट्स कॉमर्स एंड साइंस. कोई प्रॉब्लम नहीं, उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम होती है. ये एंट्रेंस एग्जाम महाराष्ट्र सरकार लेती है, उसको बोलते हैं MSCET फॉर लॉ. ये इंजीनियरिंग के एंट्रेंस एग्जाम से इसका कुछ संबंध है, इट इज अलग एग्जाम है. इसमें चार सब्जेक्ट्स होते हैं, वो भी इजी होते हैं. इंग्लिश है, जनरल नॉलेज है, लीगल एप्टीट्यूड है, लॉजिकल एप्टीट्यूड है, और जनरल मैथमेटिक्स है. दैट्स ऑल. बेस्ड ऑन दैट यू कैन एंटर इनटू लॉ. आज हमारे देश में स्थिति ऐसी है कि टोटल 3 करोड़ से ज्यादा केसेस पेंडिंग है अलग अलग कोर्ट में, और रोज हजारों में बढ़ रही है. तो इसका मतलब लॉयर्स कैन गेट अ गुड फ्यूचर. एंड कोरोना कोविड से जो भी करियर्स में अफेक्शन हुआ है, अफेक्ट हुए जो करियर्स, उसमें लॉ का करियर नहीं, टेम्पररी है अभी क्योंकि कोर्ट चालू ही नहीं है. बट आज नहीं तो 2 महीने में हो जाएंगे कोर्ट शुरू, देन देयर इज नो प्रॉब्लम. सो लॉ करियर इज अनअफेक्टेड बाय कोविड कोरोना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा करियर है. आर्ट साइंस कॉमर्स किसी भी ब्रांच से जा सकते हो, दैट इज एडवांटेज. अभी लॉ में भी ना, जैसे इंजीनियरिंग में IIT इज द बेस्ट, लॉ में नेशनल लॉ स्कूल्स आर द बेस्ट. और नेशनल लॉ स्कूल्स में आपको जाना है तो उसके लिए 12th के एंड में और एक सेपरेट एंट्रेंस एग्जाम होती है नेशनल लेवल की, उसको बोलते हैं CLAT CLAT. ये एग्जाम के स्कोर के ऊपर आपको नेशनल लॉ स्कूल्स में आराम से प्रवेश मिल सकता है. सो यू हैव टू थिंक ऑफ दैट ऑल्सो. Another option commonly available, arts, commerce, science, and it is called as hotel management. Well, master chef, आप कभी भी कोई भी टीवी ऑन करो, चैनल सर्फ करो 24/7, किसी ना किसी चैनल पे कोई ना कोई तो कुकिंग करते हुए दिखाई देता ही है. सो ग्लैमर है उसका ही. बट अगर होटल मैनेजमेंट जाना चाहते हो ना 12वीं के बाद, कोई प्रॉब्लम नहीं है. आर्ट्स कॉमर्स साइंस कौन सा भी ऑप्शन ले लो, नॉट ए इश्यू एट ऑल. सो इन दैट केस 12वीं के बाद एक एंट्रेंस एग्जाम होती है, नेशनल लेवल के एंट्रेंस एग्जाम अलग है. वो अभी ये महीने के एंड में है, सितंबर में है, जिस 12वीं की ये साल की. स्टेट की कब होगी अभी तक पता नहीं है, बट नेशनल लेवल के इंस्टीट्यूट के लिए नेशनल लेवल के एग्जाम, स्टेट लेवल इंस्टीट्यूट के लिए स्टेट लेवल के एंट्रेंस एग्जाम. ये एंट्रेंस एग्जाम में सब्जेक्ट्स बहुत इजी है. वेल 10th तक का इंग्लिश, 10th तक का जनरल नॉलेज, 10th तक का लॉजिक और 10th तक का बेसिक मैथमेटिक्स, दैट्स ऑल. बाकी कुछ भी नहीं है इसमें. सो अगर होटल मैनेजमेंट जाना चाहते हो तो आर्ट्स कॉमर्स साइंस से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, कौन सी भी ब्रांच चूज करो, नॉट ए इश्यू एट ऑल. बट द स्टूडेंट्स हु आर विशिंग टू गो इनटू होटल मैनेजमेंट, उनके लिए 2 चीजें बोलना चाहता हूँ. कोविड के बाद होटल मैनेजमेंट में थोड़ा संकट आया है, ये आपको समझना होगा. कितना देर तक चलेगा ये संकट कोई नहीं बता सकता, बट जो कोविड के पहले अपॉर्चुनिटीज इनॉर्मस थे उससे थोड़े कम हो गए, ये आपको ध्यान में रखना होगा. दूसरी चीज, यहाँ पे बहुत फिजिकल एफर्ट्स करने पड़ते हैं, यानी कम से कम दिन में 12, 14, 15, 16 घंटा आपको फिजिकली काम करना पड़ता है. सो फिजिकल कैपेसिटी अपनी उतनी है या नहीं, ये देख के ही ये सेक्टर में आना चाहिए, ये करियर में आना चाहिए. सो होटल मैनेजमेंट अगेन कॉमन टू ऑल. जिनके पास क्रिएटिविटी है, अच्छा ड्राइंग है, उनके लिए भी अलग अलग करियर 12th के बाद है. आर्ट्स कॉमर्स साइंस सबके लिए. से फॉर एग्जाम्पल डिजाइनिंग इज अ करियर, उसमें भी ऑप्शंस है, प्रोडक्ट डिजाइनिंग, इंटीरियर डिजाइनिंग, कम्युनिकेशन डिजाइनिंग, फैशन डिजाइनिंग वगैरह वगैरह. And there are n number of institutes which offer you designing careers, including IITs. IIT Powai तो आपके मुंबई में है. IIT Powai में arts commerce students भी जा सकते हैं if they want to join designing school. क्योंकि designing का अलग graduation IIT Powai में है, जिसके लिए अलग से entrance exam 12th के बाद होती है, 12th के year में होती है. अगर वो एग्जाम में आप थ्रू हो गए तो आपको IIT Powai में आर्ट्स कॉमर्स से जाके भी जाने के चांसेस है.
Similarly, there are a lot of institutes. They say best in India is NID, National Institute of Designing Ahmedabad. Navi Mumbai mein NIFT, National Institute of Fashion Technology. हर एक इंस्टीट्यूट का अपना अपना एंट्रेंस एग्जाम है और एंट्रेंस एग्जाम में देखते क्या है बेसिकली आपकी क्रिएटिविटी एबिलिटीज. सो डिजाइनिंग इज अ फील्ड विच इज कॉमनली अवेलेबल टू आर्ट्स कॉमर्स साइंस ऑल, कोई प्रॉब्लम नहीं है. बीएफए बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स, अगेन जिनके पास ड्रॉइंग अच्छा है, क्रिएटिविटी अच्छी है, आर्ट साइंस कॉमर्स कौन सी ब्रांच से ट्वेल्थ करो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको एडमिशन मिल सकती है. उसकी अलग सीईटी होती है, अलग एंट्रेंस एग्जाम होती है जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट कंडक्ट करती है, बट ये सीईटी में खाली ड्रॉइंग के चार पेपर होते हैं बस, दैट्स ऑल. सो और आपको एडमिशन कहां मिल सकती है? जेजे स्कूल ऑफ आर्ट्स, वर्ल्ड फेमस जेजे स्कूल ऑफ आर्ट्स में आपको एडमिशन मिल सकती है. एंड बीएफए के बाद एडवर्टाइजिंग से लेके मल्टीमीडिया एनिमेशन तक सभी फील्ड में आपको जाने के चांसेस मिल सकते हैं. सो जस्ट बिकॉज ऑफ योर क्रिएटिविटी एंड ड्रॉइंग, आर्ट्स कॉमर्स साइंस कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको डिजाइनिंग या बीएफए जैसी फील्ड्स ओपन हो जाएगी. बहुत सारे स्टूडेंट्स आजकल ऐसे हैं जिनको एमपीएससी यूपीएससी करना है, कलेक्टर बनना है, बहुत है, 10 में से एक बोलता है आजकल. अगर आपको एमपीएससी यूपीएससी ही करना है तो आपके लिए ब्रांच इंपॉर्टेंट है ही नहीं, क्योंकि एमपीएससी और यूपीएससी एग्जाम्स अपीयर करने के लिए कोई भी ग्रेजुएशन ये भी चलता है, बी भी चलता है, एम भी चलता है, बीबीए भी चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं. सो माय सजेशन टू यू इज, क्योंकि ये यूपीएससी एमपीएससी का जो स्टडी है ना, वो चार चार पांच पांच साल करना पड़ता है, वो ग्रेजुएशन के बाद करने में बहुत टाइम ज्यादा जाता है. सो अगर आपको यूपीएससी एमपीएससी करना ही है तो 11th से ही आप आर्ट्स या कॉमर्स ब्रांच ले लो. आर्ट्स कॉमर्स में टाइम बहुत बचता है, कॉलेज होता है चार पांच घंटे का बस, साइंस में कॉलेज है, प्रैक्टिकल क्लासेस है, सेल्फ स्टडी है, बहुत टाइम जाता है. आर्ट्स कॉमर्स में इतना कुछ टाइम ज्यादा नहीं. सो राइट फ्रॉम 11th यू कैन डिवोट सम 5-6 आवर्स अ डे फॉर स्टडीइंग फॉर प्रिपरेशन ऑफ दिस एमपीएससी यूपीएससी एग्जाम्स. देन यू विल बी वेल प्रिपेयर्ड बाय द टाइम यू आर ग्रेजुएट एंड यू कैन इमीडिएटली स्टार्ट गिविंग योर अटेम्प्ट्स फॉर एमपीएससी और यूपीएससी. Mass communication is another option which is available to all. Arts, commerce, science, कोई problem नहीं है. But mass communication के लिए अपनी languages अच्छी चाहिए. दूसरा, social sciences आपको अच्छा लगना चाहिए. तीसरा, you should have some writing abilities. ये थोड़े थोड़े अगर आप में sparks है ना, तो mass communication 12th के बाद है, कोई problem नहीं. Arts, commerce, science, किसी भी ब्रांच से 12th तक जाओ, मास कम्युनिकेशन में जा ही सकते हो. जेवियर्स जैसे इंस्टीट्यूट है बम्बई में, सिम्बायोसिस जैसे इंस्टीट्यूट है पुणे में, जिनके पास ग्रेजुएशन है मास कम्युनिकेशन फील्ड में, बट हर एक इंस्टीट्यूट की अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम होगी 12th में, वो आपको देनी पड़ेगी. एंड मास कम्युनिकेशन आज स्थिति क्या है, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक दैट इज टीवी मीडिया, देन फिल्म मीडिया, देन रेडियो मीडिया, आज रेडियो के भी बहुत चैनल्स आने लगे हैं, एंड देन सबके ऊपर बैठा है सोशल मीडिया, व्हाट्सएप, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, सो ऑन एंड सो फोर्थ. सो ये सब मीडिया मैनेजमेंट के लिए जो एजुकेशन लगता है, दैट इज कॉल्ड एज मास कम्युनिकेशन एजुकेशन. अगेन आर्ट, साइंस, कॉमर्स अप टू 12th, एनीबडी कैन डू इट, कोई प्रॉब्लम नहीं. नेक्स्ट इज करियर इन इकोनॉमिक्स. फ्रेंड्स, अगर आपने देखा होगा, ये कोविड के बाद दो ही चीजों की चर्चा है, एक हेल्थ और दूसरा इकोनॉमी. जिनको इकोनॉमी के बारे में कुछ भी पता नहीं वो भी बोलते हैं इकोनॉमी का कैसा होगा. सो इकोनॉमिक्स इज अ सब्जेक्ट विच हैज गॉट गुड इंपॉर्टेंस आफ्टर कोविड. ये सब्जेक्ट में अपॉर्चुनिटीज और ज्यादा आएंगे कोविड. आप आर्ट्स ले हो, साइंस ले हो, कॉमर्स ले हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट माय सजेशन टू यू इज आर्ट्स कॉमर्स में है तो इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट ले ही लो. किस लिए? कम से कम वेदर यू लाइक इकोनॉमिक्स और नॉट, यू शुड नो बिफोर यू ट्राई टू डू करियर इन इकोनॉमिक्स. साइंस में वो चांसेस नहीं है, बट साइंस वालों के पास मैथ्स. एंड 12th के बाद आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस कोई भी स्टूडेंट इकोनॉमिक्स फील्ड में ग्रेजुएशन के लिए जा सकता है. बेस्ट इंस्टीट्यूट अवेलेबल इन इंडिया
जो महाराष्ट्र में है, पुणे में है, गोखले इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिक्स, जिनके पास बीएससी इकोनॉमिक्स का कोर्स है, अलग से एंट्रेंस होती है उनकी 12th के बाद, वो देनी होगी, बट सिमिलरली मुंबई यूनिवर्सिटी में अवेलेबल है, नॉट नेसेसरी दैट एवरीबॉडी शुड कम टू पुणे. बहुत सारे स्कूल्स और कॉलेजेस में इकोनॉमिक ग्रेजुएशन के कोर्सेस अवेलेबल है. बट लेट मी टेल यू वन मोर थिंग, ओनली ग्रेजुएशन इकोनॉमिक्स विल नॉट हेल्प, यू हैव टू डू मास्टर्स. सो मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स अगर आप करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा. एंड लेट मी टेल यू वेरी फ्रेंकली, आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी भी ब्रांच से आप इकोनॉमिक्स फील्ड में करियर में जा ही सकते हो, नॉट इश्यू. सो आई हैव जस्ट गिवन यू सम कॉमन करियर्स. अगर इसमें से कुछ भी करना है ना, तो जरूरी नहीं है साइंस ही ले या कॉमर्स ही ले या आर्ट्स ही ले, एनी ब्रांच यू कैन चूज. कमिंग टू करियर्स इन आर्ट्स, ये सब करियर्स तो मिल ही सकती है आर्ट्स में जाकर. माय सजेशन टू यू इज, अगर आपको आर्ट्स में जाना है तो मैं आपको एक सुझाव दूंगा कि 11th 12th कॉमर्स ट्रायल करके देखो. 12th कॉमर्स के बाद आप आराम से फर्स्ट ईयर आर्ट्स में जा ही सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट रिवर्स इज नॉट पॉसिबल. आपने कॉमर्स के बारे में कुछ सुना भी नहीं है, कुछ देखा भी नहीं है, क्योंकि हमारे जो बोर्ड्स है उनकी 10वीं तक की सिलेबस ऐसी है जहां पे कॉमर्स का एक भी सब्जेक्ट नहीं है. इतना सा इकोनॉमिक्स सीखा होगा आपने शायद, बाकी कुछ सीखा ही नहीं है. सो स्लेट इज एकदम कोरी स्लेट है, स्टार्ट कर सकते हो. शायद आपको कॉमर्स अच्छा लगेगा, अच्छा लगा तो कॉमर्स में कंटिन्यू करो, नहीं लगा तो 12th के बाद शिफ्ट हो जाओ आर्ट्स में. कोई नुकसान नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिस मच आई कैन टेल यू विद द गारंटी. एंड सेकंडली, कॉमर्स में फेल होना बहुत मुश्किल है, तो डोंट वरी अबाउट दैट कि कॉमर्स में मैं फेल हो जाऊंगा, ऐसे नहीं हो सकता. सो अगर आर्ट्स करना चाहते हो तो माय सजेशन इज गो फॉर कॉमर्स फॉर 2 years, चेक वेदर यू लाइक इट. इफ यू लाइक कंटिन्यू, इफ यू डोंट लाइक मूव एंड शिफ्ट टू आर्ट्स. आर्ट्स में भी साइकोलॉजी में अच्छी करियर्स मिल सकती है, आर्ट्स में भी लैंग्वेजेस बहुत अच्छी करियर्स मिल सकती है. सो कोई प्रॉब्लम नहीं है. जैसे आपको फॉरेन लैंग्वेज सीखनी है तो एक चीज है, आप आर्ट्स में रहो कॉमर्स में रहो कोई फर्क नहीं है. फॉरेन लैंग्वेजेस के जो सर्टिफिकेशन है वो कंट्री के जो सर्टिफिकेशन है वो करने पड़ते हैं. जैसे जर्मन गवर्नमेंट हैज their own certifications for German language, like starts from A1 and goes up to C2. A1, A2, B1, B2, C1, C2, I say certifications. So the difficulty level goes up as you go up the ladder. But any language, you want to be proficient in the language, kam se kam 4 saal sikhni padegi. 4 hafte mein, 4 mahine mein koi language nahi hai. 4 saal sikhni padegi. That too, certification of that government. जैसे जापानीज का सर्टिफिकेशन जापानीज गवर्नमेंट का है, फ्रेंच का सर्टिफिकेशन फ्रांस गवर्नमेंट का है, चाइनीज का सर्टिफिकेशन चाइनीज गवर्नमेंट का है, वगैरह वगैरह वगैरह. बट उसमें भी अच्छी करियर्स है, इंटरप्रेटर ट्रांसलेटर से लेके जर्नलिज्म तक अच्छे करियर्स मिल सकते हैं, इतना ध्यान में रहो. सो आर्ट्स में ये कुछ अलग अलग ऑप्शन है. कॉमर्स में बहुत अच्छे ऑप्शन है, which are even better than doctor and engineer. Professional options, say for example, CA, Chartered Accountant, CS, Company Secretary, CMA, Cost and Management Accountant, जिसको पहले ICWA बोलते थे, उसको आजकल CMA बोलते हैं, same है, कुछ फर्क नहीं. But अगर आपको CA या CS या CMA करना ही है, तो तीनों का रास्ता similar है. एक तो आपका नॉर्मल ग्रेजुएशन चलता ही रहेगा, ये आउटसाइड योर ग्रेजुएशन है. दूसरा, तीनों का जो स्ट्रक्चर है वो भी सेम. पहले एक एंट्रेंस एग्जाम है, वो 12वीं के बाद दे सकते हो, उसके बाद वो एग्जाम अगर पास हो गए तो इंटरमीडिएट एग्जाम है, उसके बाद फाइनल एग्जाम. एंड नन ऑफ दिस कोर्सेस यू कैन गेट डायरेक्ट डिग्री. जैसे CA में अगर आपको CA का सर्टिफिकेट चाहिए तो कम से कम 3 साल आपको इंटर्नशिप करनी पड़ती है किसी CA के साथ. सो यू एक्वायर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आल्सो ड्यूरिंग दैट पीरियड. अगर आपको CS करना है, कंपनी सेक्रेटरी करना है, तो भी 2 साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लेना कंपलसरी है.
सो ये कोर्सेज जो प्रोफेशनल कोर्सेज है इनकी वैल्यू मार्केट में हाई क्यों है इंजीनियर से भी ज्यादा, क्योंकि इंजीनियर 4 साल सीखता है सीधा मार्केट में आ जाता है, कोई प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है। बट ये सीए रहे सीएस रहे ये लोगों के पास 2-2, 3-3 साल का प्रैक्टिकल एक्सपोजर एंड एक्सपीरियंस है, उसकी वजह से उनकी कीमत ज्यादा है। सो दोज हु डोंट लाइक मैथ्स और स्पेशली डोंट लाइक साइंस, उनके पास प्रोफेशनल ऑप्शन लाइक सीए और सीएस अवेलेबल है विच आर equivalent or even better than doctor or engineer. इतना तो मैं आपको definitely बोल सकता हूँ। And now coming to science. Science branch में अगर जाना चाहते हो आप, तो science में लोग क्यों जाते हैं? One, medical. Second, engineering. Third, pharmacy. Fourth, IT, that is information technology. Fifth, BT, biotechnology. Sixth, agriculture. Seventh, architecture. And eighth, research. These are the major 8 areas in which you can go after 12th science. अभी अगर 12th science में आपको जाना है, अभी ये जो है whatever I am talking about is now applicable to both, जो 10वीं से आगे जा रहा है और 12th से आगे जा रहे हैं। Medical या engineering या pharmacy या agriculture, किसी भी field में जाना चाहते हो तो आपको board के exam नहीं पूरेगी, आपको definitely एक अलग एग्जाम देनी होगी। जैसे इंजीनियरिंग के लिए जेई है या सीईटी है, मेडिकल के लिए नीट एग्जाम है। अभी जो अनाउंसमेंट हुआ है उसके मुताबिक जेई एंड नीट आर गेटिंग कंडक्टेड नेक्स्ट मंथ इमीडिएटली, तो 12th के अभी पास हुए हुए स्टूडेंट है उनके लिए। इंजीनियरिंग एडमिशन, फार्मेसी एडमिशन, एग्रीकल्चर एडमिशन इज बेस्ड ऑन महाराष्ट्र सीईटी, वो कब होगी अभी तक डिक्लेरेशन नहीं है। आई थिंक दे आर वेटिंग फॉर दिस सीईटी एंड जेईई एंड नीट टू हैपन। इफ इट हैपन्स परफेक्टली तो महाराष्ट्र की सीईटी हो ही जाएगी, कोई प्रॉब्लम मेरे को देखता। बट गेटिंग एडमिशन इनटू मेडिकल और इंजीनियरिंग और फार्मेसी, किसी भी प्रोफेशनल कोर्सेस में जाना चाहते हो तो आपको अलग से एग्जाम देनी होगी, चाहे वो सीईटी हो, चाहे वो जेईई हो, चाहे वो नीट, उसके लिए अलग से स्टडी करना होगा, ये ध्यान में रखो। नाउ ऑप्शंस क्या है? मेडिकल, मेडिकल में कोई भी ऑप्शन खाली नीट एग्जाम से ही मिलेगा, उसके सिवा नहीं मिलेगा, ये ध्यान में रखो। मेडिकल बोले तो स्टूडेंट्स को लगता है एमबीबीएस दैट्स ऑल, नहीं, बिकॉज एमबीबीएस देयर इज अ ट्रिमेंडस कॉम्पिटिशन। पूरे महाराष्ट्र स्टेट में खाली 3,200 सीट्स है गवर्नमेंट मेडिकल में और उतने ही प्राइवेट में, 2-2.5 लाख स्टूडेंट्स बैठते हैं नीट एग्जाम के लिए। इसका मतलब देयर इज अ ट्रिमेंडस डिमांड एंड सप्लाई। बट मेडिकल डजंट मीन ओनली एमबीबीएस दैट इज एलोपैथिक और बीडीएस दैट इज डेंटिस्ट, इट ऑल्सो मीन्स आयुर्वेदिक, बीएमएस, होम्योपैथी, बीएचएमएस। आज अगर कोविड एरा में आपने देखा होगा तो इवन आयुर्वेदिक एंड होम्योपैथी हैज गॉट गुड ग्राउंड नाउ, पीपल आर मोर एजुकेटेड नाउ, पीपल आर मोर इन्फॉर्म्ड नाउ टू बिकम मोर क्या बोलते हैं उसको, रेजिस्टेंस पावर अच्छी करने के लिए लोग बहुत कुछ कर रहे हैं एंड आयुर्वेदिक एंड होम्योपैथी हेल्प इन दैट। सो ये भी डॉक्टर के ऑप्शंस है और इनके एडमिशंस थोड़ी लोअर मार्क्स पे मिल जाती है, ये ध्यान में रखो। सो बीएमएस दैट इज आयुर्वेदिक, बीएचएमएस दैट इज होम्योपैथी इज पॉसिबल। नेक्स्ट जो है एक ही सेकंड ना, सॉरी। सो इनकी जो एडमिशंस है ना, जैसे बीएमएस बीएचएमएस तो बोल दिया मैंने, जो दूसरा एक कोर्स है बहुत अच्छा कोर्स है बट हम लोग थोड़ा ना दुर्लक्षित करते हैं उसको, दैट इज कॉल्ड एज वेटरनरी। उसको मराठी में अच्छा नाम नहीं है, उसको जानवरों का डॉक्टर बोलते हैं, बट दैट इज नॉट अ गुड टर्म। बट लेट मी टेल यू, वेटरनरी डॉक्टर्स हैव गुड स्कोप, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
5 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस है वेटरनरी के, एक बंबई में, बंबई का सबसे बेस्ट है, पुणे के नजदीक भी एक है एंड फिर विदर्भ मराठवाड़ा में है, ऑल गवर्नमेंट कॉलेजेस, वेरी लो कॉस्ट। एंड मैं आपको बोलता हूँ कि बहुत अपॉर्चुनिटीज गवर्नमेंट में, अपॉर्चुनिटीज है, बैंक इंश्योरेंस कंपनीज भी वेटरनरी डॉक्टर लेती है, फॉरेन कंट्रीज में वेटरनरी डॉक्टर जा सकता है, इवन प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकता है, बहुत ऑप्शन है और नीट एग्जाम के मार्क्स के ऊपर एडमिशन है। सो एमबीबीएस जितने कॉम्पिटिशन यहाँ पे नहीं है, सो वेटरनरी इज वन मोर ऑप्शन। पैरामेडिकल्स, फिजियोथेरेपी, स्पीच थेरेपी, ऑक्यूपेशन थेरेपी, ऑल आर पैरामेडिकल्स। जैसे फिजियोथेरेपी, अभी धोनी तो अभी जस्ट रिटायर हुआ, धोनी फिट है क्या नहीं कौन डिसाइड करता था? उसका फिजियोथेरेपिस्ट डिसाइड करता था। आज बाईपास सर्जरी हो या किसी की डिलीवरी हो, सभी जगह पे फिजियोथेरेपी एज अ ऑप्शन, अल्टरनेट थेरेपी दी जाती है। 4 साल का कोर्स है, प्राइवेट कॉलेजेस भी बहुत है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉस्ट ऑफ एजुकेशन भी एज कंपेयर टू एमबीबीएस कम है। 2 साल का मास्टर्स किया तो भी 6 साल में कंप्लीट होता है एजुकेशन, एंड देन यू कैन गेट गुड अपॉर्चुनिटीज नॉट ओनली इन इंडिया बट अब्रॉड ऑल्सो। सो इट्स अ वन ऑफ द गुड ऑप्शन दैट इज फिजियोथेरेपी। स्पीच थेरेपी, 2 ही कॉलेजेस है पूरे महाराष्ट्र में, एक बंबई में नायर और दूसरा पुणे में भारती, बट इट इज वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन। आज किसी भी बड़े हॉस्पिटल में चले जाओ, आपको स्पीच थेरेपिस्ट दिखता भी नहीं है, इतनी स्केयरसिटी। सो दोज हु आर नाउ कंप्लीटिंग देयर 12th एंड अपीयरिंग फॉर नीट, आई एम टेलिंग देम दैट प्लीज गो फॉर दिस ऑप्शन, थिंक ऑफ दिस ऑप्शन ऑल्सो। सो दीज आर कॉल्ड एज पैरामेडिकल ऑप्शन। सो मेडिकल बोला तो खाली एमबीबीएस बीडीएस नहीं है, लुक फॉर ऑल दीज ऑप्शन विच आर अगेन बेस्ड ऑन नीट एग्जाम ओनली बट रिड्यूस नीट स्कोर ऑल्सो यू कैन गेट दैट। Coming to a branch which is in between medical and engineering, it is called as pharmacy. Aaj post-COVID era mein hum bol rahe hain, toh best careers jo aane wale samay mein hai, wo toh medical mein hai, definitely. Chahe wo MBBS ho, BDS ho, BAMS ho, BHMS ho, veterinary ho, paramedicals ho, best careers usme, it will grow like anything. Kyunki health is the topmost issue. But फार्मेसी, आज आपने देखा कोविड पीरियड में हु वेर वर्किंग, ऑल फार्मेसी कंपनीज वेर वर्किंग डे एंड नाइट, और फार्मेसी शॉप्स वेर ओपन, बाकी सब शॉप्स क्लोज थे, फार्मेसी चल रहे थे। क्यों? मेडिसिन इज द नेसेसिटी फॉर द ह्यूमन बीइंग्स, उसकी डिमांड जो है कभी कम नहीं होती है, ऊपर जाती है। जो फार्मेसी कंपनीज के लिए जो भी मैन पावर लगती है वो फार्मा ग्रेजुएशन से, फार्मेसी ग्रेजुएशन से लेते हैं। फार्मेसी में जाना है तो आपको 12th तक पीसीएम या पीसीबी, एनी ऑप्शन इज ओके। महाराष्ट्र की सीईटी आपको देनी पड़ेगी और उसके मार्क्स के अनुसार आपको फार्मेसी कॉलेज में प्रवेश मिल सकता है। बड़े बड़े फार्मेसी कंपनीज है जहां पे प्रोडक्शन, देन क्वालिटी एश्योरेंस, क्लिनिकल ट्रायल्स, R&D एंड इवन सेल्स एंड मार्केटिंग, सभी जगह में फार्मेसी को लोग लगते हैं। सो दैट इज नेक्स्ट फील्ड। इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग बोले तो अभी जो लड़के हैं ना इंजीनियरिंग 12th में, उनको इंजीनियरिंग में जाना है, एंट्रेंस एग्जाम तो देनी ही होगी, जेईई तो देनी पड़ेगी, सीईटी भी मोस्टली होगी तो वो भी देनी पड़ेगी। बट इंजीनियरिंग बोले तो स्टूडेंट्स को लगता है बस क्या क्या है इंजीनियरिंग में, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर, आईटी, सिविल, बात खत्म। 70 ऑप्शंस है इंजीनियरिंग के भी, और ऐसे ऐसे ऑप्शंस है कि एक एक कॉलेज में है खाली। फॉर एग्जांपल एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग करके ऑप्शन है एक ही कॉलेज, KIT कोल्हापुर, पेट्रोलियम पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग जैसे ऑप्शन है एक ही कॉलेज, MIT पुणे, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी जैसे ऑप्शन है एक ही कॉलेज, PVG पुणे, वगैरह वगैरह। सो स्टूडेंट्स हैव टू थिंक ऑफ डिफरेंट ऑप्शंस ऑफ इंजीनियरिंग, कॉमन से थोड़ा अनकॉमन में भी देख लो कि क्या ऑप्शंस हैं। सेकेंडली स्टूडेंट्स जो वांट टू नो, स्पेशल जो 12th से बाहर आ रहे हैं ना, उनको लगता है यार इंजीनियरिंग में ब्रांच कैसे सिलेक्ट करो, ब्रांच इंपॉर्टेंट है या कॉलेज इंपॉर्टेंट है।
एक बात बोलता हूं, ब्रांच इज इंपॉर्टेंट. व्हाई? क्योंकि ब्रांच लाइफ टाइम के लिए है, कॉलेज तो चार साल की है. ब्रांच इज इंपॉर्टेंट. हाउ टू डिसाइड ब्रांच? मैकेनिकल ले या इलेक्ट्रिकल ले, इलेक्ट्रॉनिक्स, कैसे डिसाइड करेंगे? एक फंडामेंट, उसका थंब रूल बोलता हूं आपको. आप लोगों ने फिजिक्स सीखा है 12th. फिजिक्स में आपने तीन पोर्शन सीखे, एक मैकेनिक्स वाला पोर्शन, दूसरा इलेक्ट्रिकल वाला पोर्शन, तीसरा इलेक्ट्रॉनिक्स वाला पोर्शन. नाउ आफ्टर लर्निंग फिजिक्स अप टिल 12th, आपको कौन सा सेक्शन अच्छा लगा? आपको मैकेनिक्स वाला बहुत अच्छा लगा है तो आपको मैकेनिकल या सिविल इंजीनियरिंग में जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं. आपको इलेक्ट्रिकल वाला अच्छा लगा है तो इलेक्ट्रिकल या पावर इंजीनियरिंग में जा सकते हो. आपको इलेक्ट्रॉनिक्स वाला अच्छा लगा है तो इलेक्ट्रॉनिक्स, ENTC, इंस्ट्रूमेंटेशन, ये सब ब्रांचेस ओपन है आपके लिए. सो बेस्ड ऑन आपको फिजिक्स का क्या पोर्शन अच्छा लगा, लेट मी टेल यू, majority of the engineering courses 70% physics and 30% mathematics, और कुछ है नहीं. केमिकल इंजीनियरिंग में जाओगे तो 70% केमिस्ट्री, 30% मैथमेटिक्स. आईटी और कंप्यूटर, ये दो ही ब्रांचेस ऐसे हैं जहां पे आपको फिजिक्स या मैथ से ज्यादा नहीं लगता है, क्योंकि वहां पे पोर्शन अलग है. बट अगर आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है 12th तक Either computer or IT, तो आपको इतना समझ में आया होगा कि भैया मेरे को अच्छा लगता है. If I like, I understand, I programming, then it's better for me to go for IT or computer engineering. Just computer engineering में बहुत ज्यादा chances है करके computer engineering में जाना is not a good thing. So decide जब करते हो ना branch, तो ये थोड़े सोच के करने पड़ेंगे कि अपने को क्या अच्छा लगता. Based on whatever education you have got till now. Engineering के बाद एक मिनट थोड़ा कंप्लीट होने के बाद आपके डाउट्स पूछो, थोड़ा लिख के रखो, चैट में भी डाल के रखेंगे तो भी चलेगा, थोड़ा क्या होता है ना, लिंक जाती है फिर, we have time, don't worry. So ये engineering के बारे में मैंने आपको बोला. Then comes a branch, what is called as agriculture. अभी आप लोग तो सोचते हो, अरे हमारे पास है क्या, जमीन अब क्या करेंगे एग्रीकल्चर में जाके? ऐसा नहीं है, CET देनी होगी आपको. अगर CET दी महाराष्ट्र की तो आपके लिए एग्रीकल्चर हो. और एग्रीकल्चर में भी आजकल एग्रीकल्चरल बायोटेक्नोलॉजी, फूड टेक्नोलॉजी जैसे ऑप्शन आए हैं जिसके लिए खुद की जमीन होने की कोई जरूरत नहीं. दीज ऑप्शन आर अपकमिंग ऑप्शन, कोई प्रॉब्लम नहीं. इसके बाद जो ऑप्शन है दैट इज कॉल्ड एज आर्किटेक्चर. अगर आपको आर्किटेक्चर में जाना है तो उसके लिए अलग एग्जाम देनी पड़ती है 12th के बाद. उसको बोलते हैं नाटा, NATA. ये साल के नाटा के दोनों एग्जाम अभी तक नहीं हुए, कब होंगे पता नहीं है. बट नाटा एग्जाम में आपके लिए ड्रॉइंग का पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है. सो जिनकी ड्रॉइंग अच्छी है और मैथ्स भी अच्छा है उनके लिए आर्किटेक्चर फील्ड हो सकता है. बट लेट मी टेल यू, आर्किटेक्चर इज अ प्रोफेशन. सो जॉब्स की संख्या कम है, आप अपने आप पैरों पे खड़े होके कितना ज्यादा कर सकते हो उसके ऊपर आपकी सैलरी, आपकी इनकम तय होती है. बट अ गुड ऑप्शन. अनदर ऑप्शन इज रिसर्च. प्रॉब्लम है साइंस ब्रांच में जाने वाले 1% भी लोग रिसर्च में जाना नहीं चाहते. बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन है रिसर्च में. एक पार्ट है उसका बायोटेक्नोलॉजी. अगर आप बायोटेक्नोलॉजी में जाना चाहते हो तो बेसिकली आपका 12th तक PCMB होना बहुत अच्छा है, क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी में बी भी लगता है, बायोलॉजी भी लगता है और मैथमेटिक्स भी लगता है. सो PCMB लेके जो 10 से आगे जा रहे हैं लोग, बायोटेक्नोलॉजी में फ्यूचर बहुत अच्छा है, क्योंकि पोस्ट कोविड जिनको अच्छे अच्छे फ्यूचर आने लगे हैं उसमें से एक करियर है बायोटेक्नोलॉजी. बट उसके लिए PCMB जरूरी है. बायोटेक्नोलॉजी के बहुत कोर्सेस है BSc के, बट एक चीज ध्यान में रखो, MSc कोर्स जहां पे है वहां पे आपको BSc में एडमिशन मिलेगी तो अच्छा होगा, क्योंकि मास्टर्स इज मिनिमम फॉर बायोटेक्नोलॉजी एंड आइडियली यू शुड टेक डॉक्टरेट इन बायोटेक्नोलॉजी बिकॉज इट्स अ रिसर्च करियर. सो इट्स अ लॉन्ग ड्राइव, छोटे 3-4 साल में होने वाला करियर नहीं है, बट अपकमिंग करियर है. स्पेशली पोस्ट कोविड बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आज जो लोग वैक्सीन ढूंढने का ट्राई कर रहे हैं वो सब फार्मा कंपनी से, बायोटेक्नोलॉजी कंपनी से. सो गुड चांसेस है उसमें.
रिसर्च में वैसे भी बाकी रिसर्च फील्ड्स भी है, जैसे आईसर जैसे कॉलेजेस है, 6 इंस्टीट्यूट्स है पूरे देश में आईसर के, इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड रिसर्च, वन ऑफ द बेस्ट इंस्टीट्यूट्स इन इंडिया फॉर रिसर्च। 12th के बाद आपका पीसीएम भी होना जरूरी है यहाँ पे, क्योंकि 12th के बाद आईसर का जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसमें पीसीएम भी चारों सब्जेक्ट की एंट्रेंस होती है। आईसर में और भी तरीके से जा सकते हैं, जैसे 25% सीट्स आर रिजर्व फॉर जेई एडवांस्ड मार्क्स एंड 25% सीट्स आर रिजर्व फॉर केवीपीवाई, किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना मार्क्स। जैसे आईसर है वैसे एक बंबई में नाइसर करके NISER, उनके एक नेस्ट नाम की एग्जाम होती है, जहां से आपको नाइसर में भी 5 साल के लिए बेसिक रिसर्च में जाने के चांसेस मिल सकते हैं। एज इंडिया हैज रीच्ड मून एंड इंडिया हैज रीच्ड मार्स, लॉट ऑफ स्टूडेंट्स आर नाउ इंटरेस्टेड इन एंटरिंग इनटू इसरो। अगर आपको इसरो में जाना है तो उसके लिए एक ही अपॉर्चुनिटी 12th के बाद है, वो कॉलेज का नाम है IIST, इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी तिरुवनंतपुरम। अगर वो कॉलेज में जाना चाहते हो तो आपको बेसिकली जेई मेंस में अच्छे मार्क्स लाने होंगे, जेई एडवांस में सिलेक्शन होना होगा, जेई एडवांस में भी क्वालिफाइंग मार्क्स लाने होंगे, तो ही आपके जेई मेंस और 12th बोर्ड के परसेंटेज के कॉम्बिनेशन के ऊपर आपको IIST में एडमिशन मिल सकते हैं, बहुत अच्छा करियर मिल सकता है। एंड लेट मी टेल यू, इंडिया इज शॉर्टली बिकमिंग नंबर 1 इन स्पेस टेक्नोलॉजी बिकॉज ऑफ इसरो, सो अपकमिंग बूमिंग करियर मिल सकता है, इतना तो मैं आपको बोल ही सकता हूं। कमिंग टू अदर स्लाइड, माइक्रोबायोलॉजी थोड़ा दुर्लक्षित था माइक्रोबायोलॉजी, बट बिकॉज ऑफ दिस कोविड now people have understood that we have to look seriously to these microbes, that is viruses and bacteria, and the branch which studies is called as microbiology, but khali bsc ke kaam nahi chalega, kam se kam msc and to be frank phd tak sikhna padega, bahut acche scores, bahut acche chances isme mil sakte hain microbiology, especially post covid ka humne agar dekha to। पोस्ट कोविड एक और ऑप्शन है जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, करियर्स बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी सैलरी भी मिल सकती है, एंड दैट इज कॉल्ड एज डिफेंस करियर्स। 12th के बाद लड़कियों के लिए 1 और लड़कों के लिए 4 ऑप्शंस है डिफेंस में जाने के। लड़के और लड़की दोनों के लिए जो कॉमन ऑप्शन है उसको बोलते हैं आर्म फोर्सेस मेडिकल कॉलेज AFMC, 100 बॉयज एंड 25 गर्ल्स अक्रॉस द कंट्री कैन एंटर इनटू दिस मेडिकल कॉलेज, जहां पे मेडिकल का कंप्लीट एजुकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है, और आपको फिर कंप्लीट एजुकेशन होने के बाद एब्सॉर्ब किया जाता है इंडियन डिफेंस सर्विसेज में विद अ सैलरी ऑफ 1 lakh rupees पर मंथ। बट उसके लिए नीट में बहुत अच्छा स्कोर लाने की जरूरत है, क्योंकि नीट स्कोर के ऊपर ही AFMC के एडमिशन है। बच्चों के लिए, लड़कों के लिए 3 अदर ऑप्शन है, जैसे एक है NDA, नेशनल डिफेंस अकेडमी, उसके लिए तो सेपरेट एंट्रेंस है, मैथ्स का एक पेपर है, जनरल नॉलेज का एक पेपर है, और एनडीए का हर 6 महीने में एक एग्जाम होता है। आपको एज के ऊपर आपको 2 या 3 चांसेस मिलेंगे। 11th के बाद इमीडिएटली 12th की जो सितंबर में आपको पहला चांस मिल सकता है, बट आर्ट्स या कॉमर्स से भी एनडीए में जा सकते हैं, ये ध्यान में रखो, बट यू हैव टू टेक मैथमेटिक्स एज अ सब्जेक्ट इन आर्ट्स और कॉमर्स, क्योंकि मैथ्स का सेपरेट पेपर है एनडीए एंट्रेंस एग्जाम में। एनडीए में अगर आप एंट्रेंस एग्जाम पास हो गए तो आपका एक स्पेशल इंटरव्यू लिया जाता है, उसको बोलते हैं SSB इंटरव्यू, बहुत लेंथी होता है वो, इट गोज ऑन फॉर 5 days, एंड उसके बाद मेडिकल लेके आपको एनडीए में प्रवेश मिल सकता है। एनडीए पासिंग होने के बाद आपको आर्मी नेवी एयरफोर्स में ऑफिसर करके लिया जाता है, 1 lakh rupees इज द सैलरी, सो वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शंस। 2 इंजीनियरिंग वाले ऑप्शंस हैं, जैसे एक है आर्मी इंजीनियरिंग का कॉलेज, उसको बोलते हैं CME कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग दापोड़ी पुणे, उसको बोलते हैं 10+2 टेक्निकल एंट्री स्कीम आर्मी। अगर वहां पे जाना है तो आज भी जो लड़के लोग हैं वो अभी भी अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए खाली बोर्ड में 70% के ऊपर PCM में मार्क्स जरूरी है, यू कैन अप्लाई, एंड देन शॉर्टलिस्टिंग होता है आपका 12th, 10th के मार्क के ऊपर। आप शॉर्टलिस्ट हो गए तो आपको
इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, इंटरव्यू में थ्रू हो गए तो आपके 5 साल का इंजीनियरिंग कोर्स है, 100% एब्सॉर्प्शन इन इंडियन आर्मी। जो अभी 10th से आगे जा रहे हैं लड़के लोग, उनके लिए एक छोटा चेंज इसमें जो है वो बोल के रखता हूँ, नेक्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स शॉर्ट लिस्टिंग विल बी बेस्ड ऑन जेई मेन्स मार्क्स। ये साल नहीं बट नेक्स्ट साल जेई मेन्स लगेगी। सो 10th के बाद जो स्टूडेंट जा रहे हैं उनको साइंस में जेई मेन्स देनी होगी। सिमिलरली देर इज वन मोर कॉलेज इन ऑफ इंडियन नेवी विच इज अवेलेबल इन INS हमरीन केरल, उसके लिए भी 70% मार्क्स इन PCMR मस्ट, बट दे रिक्वायर JEE मेन्स मार्क्स बेस्ड ऑन विच दे डू द शॉर्ट लिस्टिंग। सो दीज आर द ऑप्शंस विच आर अवेलेबल फॉर डिफेंस सर्विसेज आफ्टर 12th के बाद डिप्लोमा के भी ऑप्शंस हैं। दीज आर पोस्ट 12th डिप्लोमाज, नॉट पोस्ट 10th डिप्लोमाज, पोस्ट 12th के डिप्लोमाज है। जैसे डिप्लोमा इन होटल मैनेजमेंट है, डिप्लोमा इन फार्मेसी है, डिप्लोमा इन सरफेस कोटिंग टेक्नोलॉजी है, डिप्लोमा इन रबर टेक्नोलॉजी है। ये डिप्लोमा कोर्सेस ऐसे हैं जो रोजगार प्रवण है, जो आपको 3 साल या 2 साल, फार्मेसी का डिप्लोमा तो 2 ही साल का है, बाकी डिप्लोमा 3 साल के है और उसमें बहुत प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दिया जाता है। सो यू कैन स्टैंड ऑन योर ओन फीट एज क्विकली एज पॉसिबल आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दीज डिप्लोमाज। तो ये डिप्लोमा कोर्सेज भी है 12th के बाद के, जिसके एडमिशन प्रोसेस अभी स्टार्ट हुई। सो 12th वालों जरा इसके ऊपर भी ध्यान दे दो। सो व्हाट आई हैड ट्राइड टू डू इज आपको एक थोड़ा प्रोमिक व्यू दिया है कि व्हाट करियर ऑप्शंस आर पॉसिबल टू विच करियर्स विच ब्रांचेस, इसका एक थोड़ा सा पैनोरामिक व्यू देने का मैंने एक कोशिश किया है। दो चीज आपको बोलना चाहता हूं एंड देन वी कैन ओपन अप फॉर क्वेश्चन आंसर्स। एक, खाली पैशन होने से काम नहीं चलने वाला है, खाली आपको सब्जेक्ट्स अच्छे लगते हैं अच्छे समझते हैं इससे भी काम नहीं चलने वाला है। यू हैव टू पुट इन स्लॉग मैक्सिमम एफर्ट्स इन इट, एफर्टलेस कुछ नहीं है। 10-10 घंटा आपको एफर्ट्स डालने होंगे अगर आपको अच्छा कुछ रिजल्ट्स आना चाहिए तो। एक चीज आपको बोलता हूं, शायद आप लोगों ने नाम सुना होगा मिस्टर अमिताभ बच्चन। ये अमिताभ बच्चन जी 1970 से लेके 2020 तक 50 साल फिल्म इंडस्ट्री में है, आज भी टॉप पे है। आज भी एट एज ऑफ 70+ दिस पर्सन इज वर्किंग फॉर मोर देन 12 hours a day, 12 घंटा काम करते हैं ये। एक दिन 12 घंटा स्टडी करके देखो क्या होता है, नहीं 2 दिन में बीमार हो गए ना तो क्या चाहिए, नहीं होता है, होना चाहिए। सो एनग्रॉस होके स्टडी करो, एफर्ट्स ले लो, करियर्स की कोई कमी नहीं। सो इसके साथ मैं आई विल स्टॉप माय स्पीच। दो चीज और बोल करता हूं आपको, मैंने की उसका पूरा विवरण के लिए मैंने बुक किया है, मराठी है, 10वी 12वी नंतरची शाखा निवड, हे पुस्तक फक्त माझ्याकडे उपलब्ध आहे, बाजारात उपलब्ध नाही। जर कोणाला इंटरेस्ट असेल तर मला कॉन्टॅक्ट करा, माझा कॉन्टॅक्ट नंबर देऊन ठेवतो 9850063480। मी रिपीट करतो 9850063480। इंडिव्हिज्युअल काउन्सिलिंग पण मी करतो, त्याच्यासाठी जर कोणाला इंटरेस्ट असेल तर त्यांनी मला याच नंबरवर कॉन्टॅक्ट करा आणि मग आपण बोलू, कारण अगदी मुंबईच्या लोकांनाही मी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगनी 1-to-1 काउन्सिलिंग करतो। आपण आता क्वेश्चन आन्सर्स कडे वळूयात। माझ्याकडे इथे काही क्वेश्चन आलेले दिसत आहेत, त्याच्यात असं आहे की एकाचा क्वेश्चन आहे की आय डीड नॉट चूज इकॉनॉमी सब्जेक्ट इन 12th सायन्स, कॅन आय डू ग्रॅज्युएशन इकॉनॉमिक्स। यू कॅन, कारण इकोनॉमिक्स ग्रेजुएशन के लिए 12th तक इकोनॉमिक्स होना जरूरी नहीं है, आर्ट्स में हो कॉमर्स में हो साइंस में हो, बिकॉज इट्स अ कंप्लीट डिफरेंट ग्रेजुएशन। बट आर्ट्स और कॉमर्स में जो लड़के जा रहे हैं ना, उनको इकोनॉमिक्स एज अ सब्जेक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। सो आई एडवाइज देम टू सिलेक्ट दैट सब्जेक्ट, सो दे विल नो कि वेदर दे लाइक दैट सब्जेक्ट और नॉट। खाली एक करियर में, एक जगह पे करियर मिलता है इसका मतलब आई शुड चूज इट, ऐसा नहीं है। आई शुड बी एबल, आई शुड लाइक दैट सब्जेक्ट, देन आई शुड डू दैट करियर।
सो इकोनॉमिक्स जाना है 12वीं के बाद तो आर्ट्स कॉमर्स साइंस कोई भी जा सकता है. इट इज नॉट कंपलसरी दैट यू शुड हैव इकोनॉमिक्स टिल 12th, बट इफ यू हैव इकोनॉमिक्स टिल 12th दैट इज गोइंग टू हेल्प यू. ओके, और क्वेश्चंस? इवन यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड आस्क द क्वेश्चंस, नॉट ए इशू. स्टूडेंट्स कैन अनम्यूट देमसेल्फ एंड आस्क द क्वेरीज. I told her. Hello. Yes, sir. हाँ बोलिए. How to prepare? हाँ हाँ बोलो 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 बोलो. I'll tell my question or you will proceed. नहीं आप बोलिए आप बोलिए. Okay. Sir, I'm just 10th pass, so I want to know more about IIT engineering because my aim is to do something into it. So would you like to tell me? Okay. IIT अगर आपको करना है तो आपको JEE mains exam की तैयारी करनी होती है 11th and 12th में, और JEE mains की तैयारी करके कुछ ज्यादा नहीं होगा, आपको JEE advanced की भी तैयारी करनी होगी. So ideally you should prepare for 2 years for JEE mains and JEE advanced exams. JEE mains आपको अच्छे मार्क्स से पास होना होगा तो ही आपको JEE advanced जो IIT entrance exam है उसके लिए क्वालिफाई हो सकती है वो. एंड देन ये जो एंट्रेंस एग्जाम है JEE एडवांस का, उसमें आपको बहुत अच्छा स्कोर और बहुत अच्छा रैंकिंग लाना पड़ेगा, देन ओनली यू कैन गेट एडमिशन इनटू आईआईटी. एक छोटा स्टैटिस्टिक्स बताता हूँ. पूरे देश में 12 लाख स्टूडेंट्स JEE मेन्स एग्जाम देते हैं, उसमें से अराउंड 2 लाख स्टूडेंट्स गेट सिलेक्टेड फॉर JEE एडवांस्ड एग्जाम. That means 15%. Or out of that 2 lakhs, only 10,000 get admission into IIT. You can imagine the amount of competition. So, आपको बहुत study करना होगा 11th and 12th में. अच्छा class लगाना होगा, क्योंकि कोई college ये entrance exam, JEE mains, JEE advanced की तैयारी नहीं करके लेती है अच्छी सी. आपको कोई तो tuition, कोई तो class लगाना होगा, और आपको day in and day out from the day one study करना होगा. एक question है, how to prepare for AFMC. AFMC के लिए कोई खास preparation की जरूरत नहीं है, आपको NEET exam की preparation करनी है, medical entrance exam of national level. ये NEET के marks के ऊपर ही AFMC में admission मिलती है, AFMC के लिए अलग से कुछ exam नहीं ली जाती. हाँ जी, anybody else? Please ask. Excuse me, sir. हाँ, अगर मुझे आगे रिसर्च के फील्ड में जाना है तो बीएससी प्लेन के थ्रू जाना चाहिए या 12 के बाद बीएससी स्पेसिफिक सब्जेक्ट में लेना चाहिए एडमिशन? नहीं, स्पेसिफिक से आप सी, अगर आपका इंटरेस्ट क्लियर हुआ है कि भैया आपको फिजिक्स में ही करना है तो स्पेसिफिक सब्जेक्ट में करना बहुत अच्छा है. तो एमएससी भी वही सब्जेक्ट में करोगे, पीएचडी भी वही सब्जेक्ट में करोगे. अगर नहीं फाइनल हुआ है तो फर्स्ट ईयर कॉमन ले सकते हो, बट उसके बाद आपको कुछ ना कुछ तो स्पेशलाइजेशन ढूंढना ही होगा जहां पे आपको इंटरेस्ट है. बट लेट मी टेल यू, खाली बीएससी से नहीं चलेगा, एमएससी तक आपको कम से कम जाना ही होगा. और एक चीज और बोल के रखता हूं, बीएससी के बाद एमएससी करने के लिए सभी आईआईटीज में चांसेस है, आईआईटीज एज वेल एज इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज बैंगलोर. उसके लिए बीएससी के बाद एक अलग एंट्रेंस एग्जाम ली जाती है, उसको बोलते हैं जाम, JAM. ये जाम एग्जाम अगर आप दोगे तो आपको चांस मिल जाएगा ड्यूरिंग योर मास्टर्स इन आईआईटीज. ओके, थैंक यू. हाँ जी, और देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम तुषार दैट आई एम एलिजिबल नाउ टू अप्लाई फॉर एसएसबी इंटरव्यूज. तुषार, प्लीज अनम्यूट योर ऑडियो.
हाँ जी हाँ जी आप मराठी हिंदी कौन सी भी भाषा में बोलो कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ सर तस नहीं मराठी से पन माला आता 12-70% पेक्षा जास्तच पडले टक्के 12वी सायन्स मध्ये पण इंग्लिश मुळच नाही देऊ शकत असं म्हणजे किती टक्के पडले तुला आणि तुला त्या 10+2 टेक्निकल एंट्री स्कीम साठी ट्राय करायचंय का? हा आता एक सांगू तुला 75% चान्सेस खूप कमी आहेत 10+2 टेक्निकल एंट्री स्कीमला इव्हन इंटरव्ह्यूला बोलवण्याचे सुद्धा कारण कमीत कमी 80-82% असलेल्या मुलांनाच बोलवतात जरी 70% एलिजिबिलिटी असली तरी पण तुला जर आर्मी मध्ये जायचा इंटरेस्ट असेल तर माझ्या मते तुला अजून 3 वर्ष तुझ्याकडे आहेत 3 किंवा 4 वर्ष ग्रॅज्युएशन नंतर पण जाऊ शकतोस एक सेपरेट एंट्रन्स एक्झाम आहे CDS नावाची आणि तोपर्यंत तुला चान्स इंग्लिश इम्प्रूव्ह करण्याचा तुला इंग्लिश स्पीकिंग आणि इंग्लिश रायटिंग दोन्ही स्किल्स खूप चांगली करावी लागतील आणि ती 1-2 महिन्यात होत नाहीत त्याकरता 1-2 वर्ष द्यावी लागतात आणि म्हणून माझं तुला सजेशन असं आहे तू ग्रॅज्युएशन नंतर गेलास तर तुला चान्सेस जास्ती आहे. चालेल सर थँक्यू. ओके एनीबडी हॅज एनी अदर क्वेश्चन? सर आय हॅव अ क्वेरी. Students are a little confused or other parents are confused whether to go for an integrated course or take admission after 10 into a college and then join for classes. So can you just say, tell us that Dekho, my jo hai na, this is a closed meeting, so I am going to speak frankly. Please don't mind. Dekho, jo science students karte hain, unke liye 12वीं से ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एंट्रेंस एग्जाम्स जैसे जेईई हो या नीट हो या सीईटी हो एंड टू प्रिपेयर फॉर दिस एंट्रेंस एग्जाम्स नो कॉलेज डज एनीथिंग सो दे हैव टू जॉइन क्लासेस. अभी ये एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए अलग से 2-3 घंटे के लिए सेल्फ स्टडी इज इंपॉर्टेंट एवरी डे. सो कॉलेज अलग लोगे और क्लास अलग लोगे तो कॉलेज का टाइमिंग कॉलेज के प्रैक्टिकल्स का टाइमिंग प्लस क्लास का टाइमिंग प्लस कम्यूटिंग का टाइमिंग प्लस 3-4 घंटा सेल्फ स्टडी बिकम्स टू हेक्टिक एंड दैट्स व्हाई दिस इंटीग्रेटेड ऑप्शन हैज डेवलप्ड. इट इज नॉट लीगल इट इज नॉट एथिकल बट इट इज प्रैक्टिकल. सो अगर आप मेरा फ्रैंक एडवाइस चाहते हो तो इंटीग्रेटेड अप्रोच विल गिव यू बेटर चांसेस टू फेयर वेल इन दिस एंट्रेंस एग्जाम्स बिकॉज यू गेट मोर टाइम एंड ड्यूरिंग 11th एंड 12th टाइम इज द स्केरसेस्ट रिसोर्स. सो दिस इज व्हाट आई फील. ओके थैंक यू. एनीबडी एल्स एनी क्वेश्चन? Please feel free, don't worry. Sir, do you have any ideas about any classes or something? If somebody has to go for a medical or engineering, does classes play a major role in cracking yes. the... Yes, yes. Classes do... Classes do play a major role only because colleges don't give any support or any special coaching to for these exams. So classes play a biggest role. And whether you are interested or not, you can't help it. I mean, if you have to get into a good engineering or medical college, classes ki industry mein jana jaruri hai. Sir, I had one doubt. What if we want to go and study abroad, like in the field of engineering or medical? My suggestion to you is, if you want to go for study abroad for engineering, please go after graduation only. कोई undergraduation के लिए जाने की जरूरत नहीं है, because बहुत costly है graduation का उधर 4 साल. दूसरा scholarships का बहुत कम मिलते हैं graduation में. And third, anyway, we are going to do a post-graduation. So, you graduation karna hai udhar jaake, post-graduation udhar jaake karo, 2 saal mein ho jata hai, first of all. And secondly, scholarship ke chances jada hai, and maturity level jada ho.
मेडिकल के लिए येस आई कैन अंडरस्टैंड देयर आर लॉट ऑफ कंट्रीज अवेलेबल फॉर मेडिकल एजुकेशन, बट ओनली प्रॉब्लम अगर आप वहां से मेडिकल का डिग्री लेके यहाँ आते हो ना, तो यहाँ पे प्रॉब्लम ऐसा है कि यहाँ पे आपको अलग से एग्जाम देनी होती है इंडियन गवर्नमेंट की। वो एग्जाम अगर पास हो जाते हो फिर उसके बाद एक साल की इंटर्नशिप करनी पड़ती है एंड देन ओनली यू आर गिवन अ इंडियन डिग्री एंड देन यू कैन डू पोस्ट ग्रेजुएशन इन इंडिया। सो इट्स मोर टाइम कंज्यूमिंग, मनी वाइज शायद वो कम भी होएगा than the private medical colleges, but time consumption ज्यादा है medical. Sir, if somebody has to get into ISRO, sir, you are told that there is some college or there's one engineering degree, hey. Or do you to have a good base of physics and chemistry for us? Like, how does it go if somebody has to get into that field? नहीं, ISRO में जाने के बहुत रास्ते हैं। मतलब जो easiest रास्ता है ना, that is after 12th through that institute called IIST. Or your completion of engineering, there are opportunities to enter into ISRO. I'm going to say there are entrance exams, or how does it go? They advertise, and then students can appear for those interviews or those exams, and then they will select the students. But there is no guarantee. ये साल इतने लेंगे, वो साल उतने लेंगे. जैसे IIST के 100% students go. वैसी कोई गारंटी नहीं है, उनकी एडवर्टाइजमेंट कब आएगी कैसे आएगी पता नहीं। सो देयर इज समथिंग कॉल्ड एज नेशनल डिजाइन इंस्टीट्यूट ना सर, व्हिच इज इन बैंगलोर और एनआईडी। यस, दे हैव अ सेपरेट एंट्रेंस एग्जाम आफ्टर ड्यूरिंग 12th एंड क्रिएटिविटी स्किल्स टेस्ट की जाती है वो एग्जाम में, एंड देन इफ यू आर सिलेक्टेड थ्रू दैट एग्जाम एंड देन फर्दर इंटरव्यू, then you can do a graduation in designing because it's a designing career. Product designing hai, interior designing hai, fashion designing hai, communication designing hai, possible hai. But bahut rush hai wahan pe, so it's a bit tough to get admission. Bahut preparation karni ho. If there are any questions, we'll wait for a few seconds. Otherwise, I think we can sum up the webinar. Hello, can you hear me? Yes. I wish to join the National Defense Academy at Khadakwasla. So I was in search of a good institution which could coach me and give me assurance that I will get it. You are in which standard now? Now I am in 10th. Oh, you are just past 10th. देखो भैया, एश्योरेंस तो भगवान भी नहीं दे सकता है आपको। लेट मी टेल यू, इफ एनी इंस्टीट्यूट इज क्लेमिंग दैट वी आर एश्योरिंग यू, दे आर टेलिंग यू लाइज। हाँ, इट ऑल डिपेंड्स ऑन हाउ यू परफॉर्म इन योर एग्जाम ऑफ एनडीए एंट्रेंस एंड देन हाउ यू परफॉर्म इन दैट एसएसबी इंटरव्यू। माई सजेशन टू यू इज एनडीए एंट्रेंस एग्जाम के लिए तैयारी के लिए कोई अगर आपको इंस्टीट्यूट मिलती है तो तैयारी करो। एसएसबी इंटरव्यू की तैयारी आज से करने की कोई जरूरत नहीं, बिकॉज एनडीए एंट्रेंस से थ्रू हो गए तो आपको एक महीना मिलता है इन बिटवीन एसएसबी इंटरव्यू दे से, कि विदाउट प्रिपरेशन ही हमको लोग चाहिए, हमको जैसे है वैसे चाहिए। बट देर आर लॉट ऑफ इंस्टीट्यूट्स अवेलेबल इन पुणे एज वेल एज मुंबई हु विल प्रिपेयर यू फॉर एसएसबी इंटरव्यू इन मंथ। ओके, ओनली थिंग इज चैलेंज इज पासिंग एनडीए एंट्रेंस एग्जाम, दैट इवन कैन बी डन विदाउट अटेंडिंग एनी इंस्टीट्यूट और एनी कोचिंग क्लास, यू कैन डू इट ऑन योर ओन ऑल्सो। Thank you. Okay. So thank you, students and parents. Thank you very much. And madam, thank you very much to RCF and your entire team for bringing this opportunity to students as well as for me. And thanks one and all. We would like to thank you on behalf of RCF that this was a crucial time. And you actually threw some light on basically which are the professions in the current scenario which will reap the benefits probably 5 to 10 years down the line.
due to the current pandemic situation. So I think the session has been very informative, and students and parents would be in a better position to take the decisions. So thank you very much for your valuable time. And I believe students will get back to you for your counseling sessions or one-to-one interactions. So thank you very much. Thank you very much to all the students and parents for attending this webinar. Thank you. Thank you. We close the session here.